So, today we are going to discuss about the types of intraocular lens, and the classification has been taken from the A.K. Khurana of ophthalmology. Okay. So, the first is based on the method of fixation in the eye. So, there are three types: anterior chamber IOL, posterior chamber IOL, and iris supported lenses. Anterior chamber IOL is placed in front of the, so this is the iris, okay. So these are placed in front of the iris and they are supported by the angles of the anterior chamber. The most commonly used is Kelman multiplex. Then posterior chamber IOL, ये जो है हमेशा iris के पीछे place किए जाते हैं, ठीक है? So these are placed behind the iris. The types of posterior chamber IOL. First of all is the capsular back fixation. Capsular back fixation is the most ideal method, okay, and commonly used models of are modified C loop and caudry loop. Modified C loop and caudry loop. अब मान लीजिए अगर intact capsular back absent है, अगर intact capsular back absent है और सिर्फ capsular support present है, तो ciliary sulcus fixation किया जाता है, ठीक है? Ciliary sulcus fixation किया जाता है. अब मान लीजिए कि कैप्सुलर सपोर्ट भी लैकिंग है, ठीक है? इफ द कैप्सुलर सपोर्ट इज आल्सो एब्सेंट, इन दैट केस क्लेरल फिक्सेशन इज डन. देयर आर टू टाइप्स, ट्रांसक्लेरल सूचर फिक्सेशन एंड ट्रांसक्लेरल सूचरलेस फिक्सेशन. ओके, ये दो टाइप हो गए. फोर्थ वन इज द रेट्रो आयरिस फिक्सेशन. रेट्रो आयरिस फिक्सेशन इज अ टेक्निक ऑफ इम्प्लांटिंग iris claw lenses, iris claw lenses in the posterior chamber. Okay. Then is iris supported lenses. Iris supported lenses. See, iris supported lenses का एक example है SINGH Singh and Wurst iris claw lens. Okay. यह HBM. तो Singh and Wurst iris claw lens. Iris supported lenses, these are lenses which are fixed on the iris with the help of sutures, loops, claws, etc. ये जो lenses है वो ज्यादा popular नहीं है क्योंकि बहुत high incidence है इसमें post operative complications का. तो post of complications बहुत ज्यादा होते हैं इसमें, इसलिए ज्यादा popular नहीं है. Then the next classification is based depending upon the material, ठीक है? Depending upon the material of manufacturing, जो manufacturing के लिए material use किया जाता है उस पर जो है classification है. सबसे पहले है rigid. Rigid intraocular lens पूरी तरीके से PMMA से बनाए जाते हैं, polymethyl methacrylate. Polymethyl methacrylate से entirely ये बनाए जाते हैं. Then is the foldable. It is implanted after phacoemulsification. 3.2 mm incision देते हैं phacoemulsification में almost. तो ये जो है वो बने होते हैं सिलिकन से, एक्रिलिक से, हाइड्रोजेल से, ठीक है? और IOL इंजेक्टर की हेल्प से इन्हें इंजेक्ट किया जाता है. देन इज रोलेबल. रोलेबल जो होते हैं वो अल्ट्रा थिनर होते हैं, ठीक है? और 1 mm इंसिजन देने के बाद, 1 mm इंसिजन देने के बाद भी हम इसे इंजेक्ट कर सकते हैं. और ये यूज किए जाते हैं माइक्रो इंसिजन कैटरैक्ट सर्जरी में. और ये बने होते हैं हाइड्रोजेल से. Then based on the focusing ability, unifocal, multifocal, ठीक है? Accommodative, extended depth intraocular lens. See, unifocal जो होते हैं उनकी unifocal power होती है. For example, या तो वो myopia में use किए जाएंगे, hypermetropia जैसे condition में use किए जा सकते हैं, सिर्फ एक ही condition में. Multifocal जो होते हैं have separate optics. The multifocal have separate optics to focus for distance and near, so also known as simultaneous vision lenses. ठीक है, इन्हें simultaneous vision lenses भी कहा जाता है और pseudo accommodative IOL भी कहा जाता है multifocals को. ठीक है, pseudo accommodative भी, यानी ये simultaneously आप अगर आपको near vision और डिस्टेंट विजन की प्रॉब्लम है तो ये साथ ही साथ इसके डिफरेंट पार्ट्स डिफरेंट जगह पे फोकस करेंगे. फॉर एग्जांपल, ये नियर विजन के लिए है,
ये डिस्टेंट विजन के लिए है, डिस्टेंस विजन के लिए, ठीक है। तो ये इसके डायग्राम है, ये दो तरीके के होते हैं, रिफ्रैक्टिव एंड डायफ्रैक्टिव। देन अकोमोडेटिव IOL, अकोमोडेटिव IOL ऑप्टिक्स एग्जिबिट सम एंटीरियर मूवमेंट टू इम्प्रूव द नियर विजन। अवेलेबल मॉडल्स आर क्रिस्टलेंस एंड सिंक्रोनी लेंस, ठीक है। क्रिस्टलेंस इज बेस्ड ऑन द ऑप्टिक शिफ्ट प्रिंसिपल एंड सिंक्रनी इज बेस्ड ऑन डुअल ऑप्टिक मैकेनिज्म। देन नेक्स्ट वन इज एक्सटेंडेड डेप्थ ऑफ इंट्राऑक्युलर लेंस, ठीक है। टेक्निक सिंफोनी इसका एग्जाम्पल है, प्रोवाइड्स अनकरेक्टेड डिस्टेंस नियर एज वेल एज इंटरमीडिएट टू सम एक्सटेंट। ओके, स्पेशल फंक्शन IOL, टोरिक IOL, ओस्फियरिक एंड एनिरेडिक, ठीक है। करेक्ट असोसिएटेड अस्टिग्मेटिज्म टोरिक IOL, ओस्फियरिक स्फेरिकल अब्रेशंस अगर साइमल्टेनियसली प्रेजेंट है तो करेक्ट करता है। एनिरेडिक कॉस्मेटिकली कवर द डिफेक्ट, पार्शियल लॉस ऑफ आयरिस। एनिरिडिया का जो डिफेक्ट है वो उसे कॉस्मेटिकली कवर करता है, ठीक है, और अगर पार्शियल लॉस ऑफ आयरिस है तो भी ट्रॉमा जैसी कंडीशंस में, ठीक है। सी कैलकुलेशन ऑफ इंट्राऑक्युलर पावर, ठीक है, उसका एक फॉर्मूला होता है, पी इज इक्वल टू ए माइनस 2.5 एल माइनस 0.9 के। ये जो फॉर्मूला है इससे जो है इसे SR के फॉर्मूला कहते हैं, SR के फॉर्मूला, SR के सैंडर्स रेडज्लाफ क्राफ, सैंडर्स रेडज्लाफ क्राफ फॉर्मूला, ठीक है। इससे हम इंट्राऑक्युलर लेंस की पावर डिटरमाइन कर सकते हैं। P इज द पावर ऑफ द IOL, A इज अ कॉन्स्टेंट, A इज अ कॉन्स्टेंट विच इज स्पेसिफिक फॉर ईच लेंस टाइप, L इज द एक्सियल लेंथ ऑफ आई बॉल इन mm, ठीक है, एक्सियल लेंथ ऑफ आई बॉल इन mm, जिसे हम डिटरमाइन करते हैं ए स्कैन अल्ट्रासोनोग्राफी से, ए स्कैन अल्ट्रासोनोग्राफी से, ठीक है। देन के, के इज द एवरेज कॉर्नियल कर्वाचर, के इज द एवरेज कॉर्नियल कर्वाचर विच इज डिटरमाइंड बाय कैराटोमेट्री, विच इज डिटरमाइंड बाय द कैराटोमेट्री। ये क्वेश्चन बहुत बार वाइवा में भी पूछा जाता है, ठीक है। दिस वॉज ऑल अबाउट द इंट्राऑक्युलर लेंसेज, एंड इफ यू फाइंड दिस वीडियो हेल्पफुल प्लीज लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।